अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ दादा होम्योपैथ डॉक्टर मोहम्मद सिद्दीक इशाल होम्योपैथिक क्लिनिक उकाड़ा से। आज की हमारी होम्योपैथिक दवाई का नाम है डरोसरा रोटंडीफोलिया। ये होम्योपैथिक रेमेडी जो है ये दिक पूरे जिस्म के अंदर दिक के लिए ट्यूबरकुलोसिस से ज्यादा असर रखने वाली होम्योपैथिक पोटेंसी है। जिस्म के अंदर पट्ठों में, जोड़ों में, किसी उज़व में, किसी सिस्टम में दिक हो तो उसको ये अल्हम्दुलिल्लाह फॉलो करती है और शफा की राह पर गामजन करती है। लिहाजा काली खांसी हो, बिलखसूस फेफड़ों की दिक और उसके अंदर काली खांसी हो, तशन्नजी खांसी हो, दौरेदार खांसी जिसके साथ कै आ जाए और मरीज को दमकुशी हो जाए, उसका सांस बंद होने लगे, तो उसके फेफड़ों की दिक के हर दर्जा पर अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन नताइज देती है डरोसरा होम्योपैथिक पोटेंसी। डॉक्टर हानीमन आजम रहमतुल्लाह अलैह ने डरोसरा के 4 सतून बताए हैं कि अगर डरोसरा के मरीज को आपने पहचानना है तो ये 4 बातें याद रखें। नंबर 1, वो शक्की मिजाज होगा, हर किसी को शक की नजर से देखेगा। नंबर 2, वो तवहम परस्त होगा, हर वक्त उसको वहम है मेरे पीछे को आ रहा है, उधर आ रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, पता नहीं मेरे साथ क्या होगा, मैं कैसे जिंदगी बसर करूंगा। तीसरी बात जो डरोसरा के मरीज में पाई जाती है वो है बेचैनी। इंतहाई बेचैन होगा, किसी एक जगह पर टिक कर बैठेगा नहीं, कभी उधर कभी उधर, कभी कोई बात कभी कोई बात, यानी कि बेचैनी की कैफियत में रहेगा। और चौथी और आखिरी बात जो उसमें पाई जाती है कि वो इस चीज का बकायदा इजहार करेगा कि मैं तो अपनी जिंदगी से इतना तंग हूं, मैं चाहता हूं कि नहर में, दरिया में, किसी नदी नाले में छलांग लगाकर डूब कर मर जाऊं और मेरी जिंदगी खत्म हो जाए और मुझे सुकून मिल जाए। जब ये 4 सतून डॉक्टर हानीमन आजम रहमतुल्लाह अलैह ने कहा है, मरीज के अंदर इनमें से कोई एक भी पाए, चारों पाए जाए, डरोसरा है। अगर चारों में से कोई एक अदल बदल हो जाए तो फौरन होम्योपैथिक रेमेडी जो है वो चेंज हो जाएगी। लिहाजा ये क्यू में बार बार दोहरा सकते हैं मरीज की अलामात के मुताबिक और मरीज की फिजिकल और मेंटल कंडीशन के मुताबिक, और इस तरह 30, 200 और 1 MCM जरूर मरीज को वक्तन फ़क्तन देंगे ताकि वो एक दफ़ा शफायाब होके दोबारा उसकी अलामत वापस ना लौटें। इंशाल्लाह नहीं लौटेंगे अगर 1 MCM उसको ज़रूर आप खिलाएंगे तो। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।